आराम से लेके जाओ। ओ सारे कपड़े कितने हो गए यार। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। रात बारिश हुई थी, अब मौसम साफ हो गया है, धूप निकली है। ये देखें धूप निकली है माशाल्लाह, बहुत प्यारी। ये हमने पर्दा हटाया है जानवरों का, मुर्गियों का। अब हसन भी आया। हसन ओए, ये देखो क्या करने आए ऊपर, दाने डालने मुर्गियों को हैं। दाने चलो डालो दाने, इसमें डालने हैं। इसको इसमें से डाल के ओह वाह, हसन ने तो भी दाने डाल दिए। चलो मैं डालता हूँ। अच्छा चलो आप डालो, ये ऐसे लाओ। ये देखो हसन ने कोले में दाने डाले, ठीक है। हसन धूप आ गई है, रात बारिश आई थी हैं, अब तो धूप आ गई है। पानी भी अभी हम ताज़ा डालेंगे इनको, सर्दियाँ हैं, सर्दियों को पानी ताज़ा डालना चाहिए सुबह शाम, ताकि मुर्गियाँ बीमार ना हो। कोई भी परिंदे हों पानी ताज़ा डालें, पानी की वजह से ये बीमार होते हैं। ये देखो बड़ी मुर्गियों ने ना मार मार के इसका क्या हाल कर दिया। देखो हसन, ये बड़ी मुर्गियों ने मार मार के ना इसको, ये देखो क्या कर दिया। ये देखो, ये इसकी कमर चेक करो। ये लगता है मुर्गियाँ बड़ी हलाल करनी पड़ेंगी हैं। कर लें हलाल? क्यों? चलो दूसरे वाले को डाल के आए यार। ये केजेस बना लें हम, फिर डक्स भी लेके आएंगे। ओ ये देखो हम सायों का डोया सोया पड़ा है, ये देखो, ये देखो छेड़ा है हमने। ये हम सायों का डोग है, सोया पड़ा है, मज़े से धूप निकली है। चलो दूसरी मुर्गियों को डालते हैं। ये इनके लिए लेके आए हो? मैं तो किचन से ये लेके आया था, ये देखो। यही खा लेंगे हैं? ये 2 जनों के लिए ये काफ़ी हैं यार। चलो खोलो, इधर से वैसे नहीं आपसे खुलेगा, मैं खोलता हूँ। चलो वो ये रात वाले दाने भी पड़े हैं, अभी इन्होंने खाया ही नहीं है। हैं बाहर आ रही हैं, आग बाहर आ गई तो उड़ जाएंगी। ये ना डालो, लाओ ये डालते हैं। यही डाल दे, यही डाल दो साथ। नहीं ये साथ नहीं डालने, ओ इतना सारा हो गया है, फिर ये खाते नहीं मेरा बेटा, ख़राब करते हैं। पहले मोटर चलाते हैं ना, फिर पानी डालना है इन्हें, पानी डाल के तो फिर करते हैं। पानी डालते हैं इन्हें अब हम। हसन देखो पानी डालने लगा है, इसको ये नहीं पता पानी ये ठंडा है। बस करो हसन, चलो आराम से लेके जाओ। ओ सारे कपड़े कितने हो गए यार। मोहम्मद हसन पानी डाल रहा है। चलो क्या करना है? अंडे नहीं देती? क्या करना है अपने अंडों का? हैं? हैं? क्या करना है? बच्चे लेने हैं? अच्छा चलो, ये अंडे देंगी तो फिर बच्चे निकलवाएंगे।
ठीक है, अभी उनको पानी डालना है। चलो डालें, चलो उनका डब्बा लेके आओ। हसन कह रहा है जी ये मुर्गियाँ हमारी अंडे नहीं देती, तो अंडे वाकई नहीं देती। उनमें से कुछ मुर्गियाँ अंडे देती हैं, इनमें से। तो ये जो असील का जोड़ा है अभी पट्टी थी, अब अंडे देने शुरू कर देगी, फिर इनके बच्चे निकलवाएंगे और आपको दिखाएंगे। ये देखो ये सारा गंद डाला हुआ है इन्होंने, साफ ही करना पड़ेगा। क्या करी हुई है पोटी, ये रखो। किसने की है? ये मुर्गियों ने। पोटी की हुई है, गंद डाला हुआ है इन मुर्गियों ने ऊपर चढ़ के, हैं? चलो साफ करते हैं यार। ताज़ा पानी डाल लिया है, हसन शरारतों को लग गया है। ये देखो बहुत शरारतें कर रहा है, कह रहा है साफ करो। डब्बा साफ नहीं था, तो कह रहा था खुद ही साफ करो। पानी रखते हैं इन्हें, फिर नीचे जाते हैं। करना पड़ेगा। ये पानी रख दिया, ये रखो। गंदे पड़े हुए हैं। अंडा नहीं पड़ा आज। हसन ये 2 मुर्गियां हलाल कर लें हम? मुर्गियां 2 हलाल कर लें? पुराने वाली अंडे तो देती नहीं है अब। चलो नए वाली को मारेंगे भी नहीं, ये कर लें हलाल? वो बनानी आ रही है, वो बनानी आ रही है। वो एक खड़बान गई थी, वो छोटी थी। अब इन 2 को भी कर लेते हैं यार, कढ़ाई बनाते हैं। वो 2 जो खड़ी हैं ना, ये इनको मारती रहती हैं नए वाली को, हैं? इस वाली को, मेरी वाली को। हाँ ये देखो इसको भी मारती हैं, बाकी सबको भी डराती रहती हैं, उन्हें खाना भी नहीं खाने देती। कर ले हलाल? हाँ। हैं? बोटी खाओगे आप? ओहो, हसन कह रहा है जी मुर्गियों को हलाल कर लें और इनकी मैंने बोटी खानी है। वो 2 मुर्गियां जो मारती रहती है ना, उनको कह रहा है हलाल कर लेते हैं। कर ले हलाल? हाँ, वो मर गए फड़ा वाला, वो मारता है उसको। मुर्गा नहीं मारता, मुर्गियां मारती हैं यार। मुर्गियाँ? हाँ, वो फड़ी है। पुराने वाली बड़ी है ना, तो वो दूसरी नए वाली को मारती हैं। तो पुराने वाली हलाल कर लेते हैं। अब अंडे भी देने बंद कर दिए उन्होंने, ठीक है? मुर्गियाँ नहीं है फड़ा वाला। और ले आएंगे मुर्गियां, हम डक्स भी लेके आएंगे इंशाल्लाह। रैबिट्स लेने हैं? उसको डे में बंद कर लेते हैं, ठीक है। उन दोनों को, फिर वो काम देगी। इनों को खिलवाड़ नहीं करते, इनों को सारे मेरा मन करता है। हसन कह रहा है जी इनको कुर्बान नहीं करते, इनको हलाल नहीं करते और इनको वो दूसरे केज में बंद कर देते हैं, ठीक है।